अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू के विड्स चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको टाइमिंग चेन टेंशनर के बारे में बताऊंगा कि इसका क्या मकसद होता है और ये कैसे काम करता है। और अगर आपके बाइक में टाइमिंग चेन का आवाज़ या नॉइज़ ज़्यादा बढ़ जाए तो आप इसको कैसे कम कर सकते हैं। इसको खोलने से पहले मैंने एक सिंपल सी डायग्राम बनाई है, उसके ज़रिए थोड़ा सा समझा देता हूँ। उसके बाद फिर मैं आपको बाकायदा टाइमिंग चेन खोल के इसका सारा आपको समझाऊंगा। तो पहले मैं आपको थोड़ा डायग्राम में समझा दूँ। टाइमिंग चेन का बेसिकली मकसद होता है जो इंजन की क्रैंकशाफ्ट की रोटेशन होती है उसको लेते हुए या उसके ज़रिए से कैम शाफ्ट को रोटेट करना। कैम शाफ्ट जो है वो फिर फर्दर जो वॉल्व्स होते हैं इनटेक और एग्जॉस्ट उसको एक तरतीब से ऑपरेट करते हैं, खोलते और बंद करते हैं। और ये सारा प्रोसेस आपस में एक ख़ास तरतीब से एक ख़ास टाइमिंग से सिंक्रोनाइज हुआ होता है। और अब जो टाइमिंग चेन टेंशनर है उसका बेसिकली मकसद होता है, ये टाइमिंग चेन होती है या टाइमिंग बेल्ट जो होता है बेसिकली बाइक्स में या यामाहा के बाइक्स में इसमें टाइमिंग चेन होती है। तो इस टाइमिंग चेन की टेंशन को बरकरार रखता है या इसका जो खिंचाव होता है उसको बरकरार रखता है। इसको ना ज़्यादा ढीला होने देता है और ना बहुत ज़्यादा टाइट होने देता है। तो जब ये बहुत ज़्यादा ढीली हो जाती है तब ये ज़्यादा शोर करती है। जैसा कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है तो इंजन के अंदर ऐसा ही कुछ तकरीबन ऐसा ही मैकेनिज़्म लगा होता है। ये आपको नज़र आ रही है टाइमिंग चेन, इसके ऊपर ये ऑरेंज कलर की प्लेट लगी होती है और ये साथ में टाइमिंग चेन टेंशनर लगा होता है जिसके पीछे स्प्रिंग होता है। अब ये स्प्रिंग इसको पीछे से प्रेस करके रखता है और ये टाइमिंग चेन आगे से इसको दबा के रखती है। अब जो चेन चलने के साथ साथ लूज़ होती है, वियर आउट होती है, तो ये टाइमिंग चेन टेंशनर इसको प्रेस कर रहा होता है और ये थोड़ा सा इसको प्रेस करता जाता है और इसकी जो टेंशन या खिंचाव होती है उसको बरकरार रखता है। जब ये टाइमिंग चेन टेंशनर सही काम ना करे या अपनी लिमिट तक पूरा पहुंच जाए तो फिर उसके बाद ये होता है कि चेन मज़ीद लूज़ हो जाती है और इसका शोर बढ़ जाता है। और ये अगर बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाए तो फिर ये इंजन को नुकसान दे सकती है और उसकी परफॉर्मेंस में भी बाइक के फ़र्क आएगा। तो अब अगर आपकी बाइक में टाइमिंग चेन का शोर आ रहा है तो टाइमिंग चेन टेंशनर चेक करने के लिए कि क्या वो सही काम कर रहा है या आया आपको टाइमिंग चेन तब्दील करने की ज़रूरत है। इसका पता लगाने के लिए सबसे पहले आप देख सकते हैं टाइमिंग चेन के नीचे दो माउंट बने हुए हैं, दो मेन बोल्ट्स। इसको आपको ये बाहर निकालने के लिए होता है मुकम्मल। और इसके ऊपर जो टॉप पे जो बोल्ट लगा हुआ है इसके नीचे स्प्रिंग लगा होता है। सबसे पहले आपने जो उसका साइड कवर है हम वो रिमूव कर लेंगे ताकि हमें आसानी है उसको खोलने में। सबसे पहले हम साइड कवर रिमूव कर लेंगे। इसके बाद जो टॉप पे इसका बोर्ड लगा हुआ है जैसा कि यामाहा के बाइक्स में 10 नंबर का लगा होता है, इसको खोल लेना है आपने। बोल्ट जब आप खोल लेंगे तो आप देख सकते हैं जब इसको आप बाहर निकालेंगे तो ये बोल्ट है, इसके अंदर एक कट बना हुआ है अंदर और उसके अंदर स्प्रिंग बैठा हुआ है। यही स्प्रिंग बेसिकली इसका जो आगे लीवर होता है उसको पुश करके रखता है। टाइमिंग चेन की टेंशन सारी स्प्रिंग में ये ख़ास टेंशन से स्प्रिंग लगाया जाता है। इसको आप कोई आम शाम स्प्रिंग नहीं लगा सकते, इसके अपने एक ये स्प्रिंग होता है। तो इस स्प्रिंग ने बेसिकली प्रेस करना होता है आगे लीवर को जो टाइमिंग चेन को प्रेस करके रखता है, उसके टेंशन को बरकरार रखता है। तो ये निकालने के बाद आपने इसको संभाल लेना है इस बोल्ट और स्प्रिंग को। और उसके बाद आपने 8 नंबर के जो दो बोल्ट हैं इसके मेन निचले ये आपने खोल लेने हैं। ये बोल्ट्स खोलने के बाद आपने टाइमिंग चेन टेंशनर को एहतियात से बाहर निकाल लेना है और फिलहाल आपने इसको नहीं छेड़ना। आपने जो उसके दो 8 नंबर वाले बोल्ट हैं वो संभाल लेने हैं। उसके बाद आपने इसकी जो गैस्केट है इसको ध्यान से बाहर निकाल लेना है और इसको भी संभाल लेना है। इस गैस्केट का आपने ख्याल रखना है, काफ़ी अहम है। अगर ये आपसे गुम हो जाए या डैमेज हो जाए तो फिर इसमें ऑयल लीकिंग हो सकती है। तो इसको आपने ख्याल रखना है, इसको संभाल लेना है। इसके बाद आप देख सकते हैं ये टाइमिंग चेन टेंशनर है और इसका ये सामने लीवर आपको नज़र आ रहा है। पीछे से इसके स्प्रिंग लगा होता है और ये लीवर आगे उसको प्रेस करता है, यानी लीवर को बाहर निकालता है। और इस लीवर के ऊपर जो धारियाँ बनी हुई है या दांत बने हुए टीथ, इसका बेसिकली मकसद होता है कि ये इस लीवर को अंदर की तरफ वापस प्रेस ना होने दे। इसके साइड पे एक लॉक लगा होता है, ऊपर से आप इसको प्रेस करेंगे तो ये वापस अंदर प्रेस नहीं होगा क्योंकि साइड पे इसका लॉक लगा होता है। इसका मैकेनिज्म ऐसा होता है कि सिर्फ बाहर को निकल सकता है, वापस अंदर प्रेस नहीं होगा जब तक आप इसको मैनुअली उस लॉक को ना प्रेस कर लें। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको हाथ से निकाला है, थोड़ा सा ये बाहर आ गया। अब जैसे मैंने इसकी जो स्टॉक सेटिंग थी जब मैंने निकाला ये वैसा ही था। तो अब मैंने जब इसको हाथ से बाहर निकाला है तो ये मज़ीद बाहर आ सकता है। इसका मतलब ये कि टाइमिंग चेन में मेरी भी मज़ीद गुंजाइश है। तो मेरी टाइमिंग चेन में भी गुंजाइश है, टाइमिंग चेन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने जब टेंशनर देखा तो उसमें गुंजाइश थी मज़ीद बाहर निकलने की। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपके इंजन में शोर आ रहा था, मेरे बाइक में इंजन में शोर नहीं था, मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए खोला है। तो इसका मतलब ये था कि आपका सब कुछ ठीक है, बस आपको सिर्फ टाइमिंग चेन की एडजस्टिंग दोबारा करनी थी, मतलब उसको दोबारा खोल के प्रेस करना था या सिंपली आपने इसका पिछला बोल्ट खोल के पीछे से प्रेस करना, थोड़ा सा इसको प्रेस करना था, जो कि मैं आपको बाद में समझाऊंगा। होता यूँ कि बाज़ दफ़ा ये टाइमिंग चेन टेंशनर ये थोड़ा सा स्टक हो जाता है, ये आगे टाइमिंग चेन को सही से प्रेस नहीं कर पाता, जिसकी वजह से टाइमिंग चेन लूज़ हो जाती है और वो फिर शोर करती है चलते हुए। तो बस उसके लिए फिर ये होता है कि जिसका पीछे जो इसका नट है जो मैंने खोला पहले जिसमें से स्प्रिंग निकला था, वहाँ उसको खोल के आपने किसी
एलन की या ऐसी चीज़ से आप उसको प्रेस कर सकते हैं। आप स्क्रू ड्राइवर यानी पेचकस भी यूज़ कर सकते हैं दबाने के लिए, लेकिन बेहतर ये है कि आप किसी ऐसी गोल चीज़ को यूज़ करें जो उसको आगे ख़राब ना करें। तो आप सिंपली इसको प्रेस करेंगे और इसका जो दांत है ये थोड़ा सा आगे होगा, इसकी जब तो क्लिक की आवाज़ आएगी, तो आपने थोड़ा सा बिल्कुल प्रेस करना होगा इसको, मतलब आपको एक दफ़ा थोड़ा ज़ोर लगाना पड़ेगा, एक दफ़ा क्लिक हो जाए जब ये लगा होगा। तो बहुत ज़्यादा भी आपने हार्ड प्रेस नहीं कर देना, यानी आपने इसको ओवर टाइट भी नहीं करना। और अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप इसको जिस तरह मैंने निकाला खोल के देख लें, इसको थोड़ा सा फ्री मूवमेंट दे के तो दोबारा आप उसको दोबारा फिट कर देंगे, तो फिर भी आपकी टाइमिंग चेन की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। वापस लगाने के लिए आपने साइड लॉक प्रेस करके इस लीवर को पूरा अंदर कर देना है और उसके बाद आपने इसके अंदर फिट करना होगा। और वो इसलिए क्योंकि अगर आप इसको खुला हुआ डाल देंगे तो हो सकता है अगर आपने इसको खोला हुआ डाल दिया तो वो अंदर जाके टाइमिंग चेन को ओवर टाइट कर दे। तो इसलिए फुल प्रेस करके इसको अंदर फिर आपने लगाना होगा। जब बाद में आप इसमें वो स्प्रिंग वाला बोल्ट डालेंगे, वो स्प्रिंग खुद इसको अंदर से ओपन कर देगा, इस लीवर को प्रेस कर देगा टाइमिंग चेन पे जितनी ज़रूरत होगी। तो अगर आप पहले से खोल कर डालेंगे तो वो ओवर टाइट होने का चांस होगा। उसके बाद आपने इसका तरतीब से जिस तरह गैस्केट लगी हुई है प्रॉपर बिठा के गैस्केट वो आपने लगा देनी है। उसके बाद ये जो 2 8 नंबर के इसके बोल्ट थे, आपके बाइक में हो सकते हैं किसी और साइज़ के हों, तो यामाहा के बाइक्स में 8 नंबर के आते हैं, वो आपने उसके अंदर बिठा के सबसे पहले आपने इसको इस तरह बिठा के टाइट कर देने हैं दोनों बोल्ट। अब ये बोल्ट 8 नंबर के हैं तो आपने इसके हिसाब से इसको टाइट करना है, बहुत ज़्यादा आपने इसको टाइट नहीं कर देना। इसके बाद जो उसका टेंशन मेंटेन करने वाला बोल्ट है उसमें उसके कट में आपने स्प्रिंग बिठा देना है और ये हमने फिट करना है। लेकिन दूसरी बात आपको बताता चलूँ, जो मैंने आपको पहले बताया था कि आपको अगर कंफर्म हो कि आपकी टाइमिंग चेन में गुंजाइश है तो आप किसी एलन की से बेहतर एलन की से आप कर लें, नहीं तो आप स्क्रू ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके ज़रिए आपको टाइमिंग चेन खोलने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ ऊपर वाला बोल्ट खोल के आप ऊपर से इस तरह एलन की डाल के प्रेस करके आवाज़ ख़त्म कर सकते हैं। तो बहरहाल ये तो वो दूसरा तरीका था, लेकिन अभी मैंने तो उसका मसला मेरा नहीं था, तो मैं सिंपली इसके ऊपर ये स्प्रिंग बिठा के तो इसमें ये बोल्ट वापस टाइट कर दूंगा। पर कम ही ऐसा होता है कि ये टाइमिंग चेन टेंशनर स्टक हो जाए। अमूमन यही जब आप इसको स्प्रिंग वाला ये बोल्ट लगाते हैं तो स्प्रिंग इसको प्रेस कर देता है टाइमिंग चेन के आगे लीवर को, और वो टाइमिंग चेन के खिंचाव को उसकी टेंशन को बरकरार रखता है, और उसके बाद फिर इंजन की जो टाइमिंग चेन का शोर है वो नहीं आता। तो ये मैंने अभी फिट कर दिया और मैं अभी आपको अपने बाइक के इंजन की आवाज़ सुना देता हूँ। जैसा कि आपने सुना, मेरे बाइक के इंजन की आवाज़ बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें कोई ज़्यादा शोर नहीं आ रहा। तो आपने भी इस तरह चेक कर लेना है, और इस बात का आपने ख्याल रखना है कि आपने वहम में नहीं पड़ना। बाज़ लोग वहम में पड़ जाते हैं, वो इंजन को कान लगा लगा के सुन रहे होते हैं कि आवाज़ आ रही है नहीं आ रही। जो शोर होता है वो वैसे ही समझ आ जाते हैं इंजन में कि यार ये ज़रा नॉर्मल आवाज़ से ज़्यादा शोर आ रही है। तो इसलिए आपने वहम में नहीं पड़ना, बस नॉर्मल आपने देख लेना है। अगर ज़्यादा शोर कर रहा है बाइक तो आप टाइमिंग चेन को एक बार चेक कर लें, जो मैंने तरीक़ाकार बताया, और अगर नहीं है तो आप टेंशन फ्री होकर चलाएं। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपके लिए मालूमाती साबित हुई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, के विड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी भी प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी नई वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आप देख सकें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।